तो भाई बुलेट का साउंड टेस्ट करा रहे हैं, ठीक है। छोटा पंजाब है, बैंड पाइप चेंज नहीं है, एकदम सिंपल बाइक है, ठीक है। तो भाई बताना आप लोगों को कैसा लगा इसका साउंड, ठीक है। और कुछ भी नहीं है भाई, एकदम बेसिक है, एकदम बेसिक। सिर्फ अपन ने साइलेंसर चेंज करा रखा है, जो कि है छोटा पंजाब, है ना। बहुत सेफ साइलेंसर है, ना कोई चालान कटेगा ना कुछ, पटाखा भी नहीं फूटता। बैंड पाइप जो ओरिजिनल कंपनी वाला है वही है। साउंड चाहिए साउंड मिल जाएगा, चालान नहीं चाहिए चालान नहीं कटेगा। गेड़ी मारनी है गेड़ी मार सकते हो शाम के टाइम पे, जब भी तुम्हारा मन करे, ठीक है। तो फॉलो कर लेना मोर रील्स के लिए, मोर शॉर्ट्स के लिए। और अच्छा लगाओ, इन्फॉर्मेटिव लगाओ तो प्लीज़ लाइक